हेलो एवरीवन। ठंड लगने की वजह से आपको खांसी हो गई या फीवर आ रहे हैं तो आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में एकोनिटम नेप्लस ले सकते हैं। ठंडियों के मौसम में आप इस मेडिसिन को जो है बेनिफिशियली इसको यूज़ कर सकते हैं, जिसमें कि आपको खांसी आ रहे हैं, कफ़ हो रहे हैं और कफ़ जो होते हैं सूखी कफ़ हो सकते हैं। रात में आधी रात के बाद खांसी जो है बढ़ सकती है और साथ ही साथ आपको ठंड बहुत लग रही है। कहीं आप ठंडी में बाहर निकले या ट्रैवलिंग कर रहे हैं तो आपको ठंड से अचानक जो है ठंड लग गई, कोल्ड एक्सपोजर हो गया, ऑल ऑफ ए सडन आपको पता भी नहीं चला, ठंडी लग गई, उसके वजह से आपको प्रॉब्लम हो रहे हैं। तो एकोनिटम नेप्लस काफ़ी इफेक्टिव है। इस मौसम में आप इसे अपने घर में रख सकते हैं। एकोनिटम नेप्लस इसे 200 पोटेंसी में आप अपने डॉक्टर के सुपरविजन में ले सकते हैं।